भगवान ने इतने सुंदर सुंदर पकवान बनाए हैं, खाइए। काजू, किशमिश, दाल, छुहारा, मखाना खूब खाइए। और एक बात और है, जिस जीव का आप वध करते हैं वो जीव दूसरे जन्म में आपको मारता जरूर है, वो भी आपका बदला लेता है। ये पुरंजनोपाख्यान एक प्रमाण है। इसलिए कभी भी किसी जीव का वध नहीं करना चाहिए, नहीं तो अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम।